अस्सलाम वालेकुम अनम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज पालक भी नजर आ रही है जी। मुझे, और सवैयां भी या सेवियां भी। जी। तो क्या पालक वाली सेवियां बन? नहीं नहीं, फिलहाल हम पालक वाली बिल्कुल सेवियां नहीं बना रहे। अभी हम बनाने जा रहे हैं पालक पनीर, और उसके साथ हम बनाएंगे शीर खुरमा। फ्राइडे है, थोड़ा थोड़ा मीठा मीठा भी होना चाहिए, तो ये आज का हमारा कंप्लीट मेन्यू है। भाई मेरा बस चले तो मैं पालक को भी मीठा कर दूं, लेकिन ऐसी फ्यूजन और हाँ, कंफ्यूजन हमने नहीं करनी। बिल्कुल। रेसिपी फॉलो कीजिएगा और फीडबैक शेयर कीजिएगा जरूर।